गैस निकलते जा रहा है, इतना गंदा बदबू हो गया है। बदबू लग रहा है। नो मम्मी आप उठा उठा के कर रही हैं। हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? और आज आप सोच रहे होंगे मैं इतना आहिस्ते क्यों बात कर रही हूँ, क्योंकि मैं हूँ अपने बेडरूम में और आज मैं अपना प्रैंक यहीं करूँगी। तो मैं आप लोग को बता दूँ, मेरे हस्बैंड और मेरे बेटा जो है वो है शहर से बाहर काम से गए हैं। तो आज मैं और मेरी बेटी बिल्कुल भी अकेले हैं और वो मेरे साथ ही आज सो रही है। तो मैंने सोचा कि चलो क्यों ना आज उसके साथ एक अच्छा मजेदार प्रैंक किया जाए। तो इससे अच्छा मौका और हमको मिल भी नहीं सकता था उसके साथ प्रैंक करने के लिए। ये देखिए, ये जो है ना, ये सोने में मास्टर है। ये देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए, कुछ होश नहीं है इसको। घोड़ा बेच के सो रही है। अच्छा, तो मैं अभी तक जगी हुई हूँ और रात के बज रहे हैं मेरे ख्याल से 12:45 हो रहा है। ये सो रही है तो मैं सोची चलो प्रैंक करती हूँ इसके साथ। तो जल्दी से फटाफट कैमरा को फिट करती हूँ और प्रैंक को शुरू करती हूँ। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अगर नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। ओह, ज़ैनब, ओ पता नहीं क्या हो गया, 1 बज रहा है रात। ए ज़ैनब, अरे ए ज़ैनब, घोड़ा बेच के सो रहा है आदमी। ज़ैनब, अरे तबीयत ठीक नहीं लग रहा है। क्या हुआ? सीना बहुत भारी हो गया है, हार्ट जोर जोर से चल रहा है। जरा सा भी ऐसा नहीं है, सुनाई नहीं दे रहा है। तबीयत इतना खराब है, उठा रहे ज़ैनब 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 कर रहे हैं। मर भी जाएंगे तो उठोगी नहीं क्या? सीना बहुत भारी हो गया, सीना में दर्द हो रहा है मेरा, चक्कर भी आ रहा है हमको बहुत, लग रहा है मेरा उल्टी भी हो जाएगा अब। गैस हो गया क्या? पेट भी फूल गया बहुत ज्यादा, समझ ही में नहीं आ रहा आपको क्या हुआ क्या है। चलिए ना थोड़ा, क्या बोला तूने? चलिए। क्या खाना खाइए ना। खाना तो कितना देर पहले खाए थे। अरे तो होता है रात को खुद। सही में एकदम चलिए ना थोड़ा, चलिए लग रहा है कि बाथरूम बहुत जाइए। जबरदस्त हुआ मैं कैसे। तोबा तोबा, पानी में एकदम छोड़ रही है। छी यार, बहुत मजा आ गया। पेट हल्का हो गया लेकिन। कितना अच्छा लग रहा है, सही में बहुत अच्छा लग रहा है। चलिए बाथरूम जाइए, हल्का नहीं, यहीं हो पे। जाएगा। गैस का दवा खाएंगे। सही में गैस हो गया बहुत ज्यादा। एसी चल रहा है, पूरा रूम में बदबू हो जाएगा। खिड़की खोलिए तो। तुमको पता नहीं है, आवाज वाला में बदबू नहीं होता है। ऐसा कुछ बात नहीं है, बेशरम इंसान, तबीयत पूरा इतना खराब है। महक रहा है। उफ, इतना दर्द हो रहा है पेट में, हम क्या करें, तो परेशान है। बोलिए, बदबू हो गया। कहाँ बदबू हुआ है? बंद कर दे रहे हैं एसी। क्यों बंद करेंगे ऐसे? तो खिड़की खोलिए, इतना गंदा बदबू हो गया है। बदबू लग रहा है। लो लो, बदबू लग रहा मत है। मारिए, इससे बदबू से थोड़ी ना आएगा। यहाँ क्या कर रही है? बदबू बोल रही है, हो मुंह पे गया मार है। रही है। अब आगे ना
बोलो। अब खुशबू और बदबू दोनों मिल जाएगा। और एक बार भी उठ करके पूछ ले रही है कि आपका तबीयत कैसा है, और ऊपर से बोल रही है कि बदबू हो गया है। मेरा तबीयत बहुत खराब हो गया है, हमको हॉस्पिटल लेके चलो। क्या हुआ है? मेरा पेट इतना फूल गया है, हमको लग रहा है गैस का उल्टी हो दवा खाई जाएगा। है? सब खा लिए हैं। तुम तो इतना घोड़ा बेच करके सो रही थी, तुमको किसी चीज का होश था? कितना देर से आपका तबीयत खराब है? बहुत देर से मेरी तबीयत खराब है। अच्छा नहीं लग रहा हमको। तो मेरा पीठ जरा तौबा तौबा। गई बहन डर गई, बहन डर गई। मम्मी यार। अच्छा ना गैस निकल रहा है। सेंट मार के छोड़िए, फिर बदबू हो जाएगा। मेरी हो बेचैनी हो रहा है। सब क्या देखना पड़ रहा है। एसी ना हम बंद कर दें। तुम्हारा तो ऐसे ही भागे जा रहा है। हाँ, क्या फायदा, कमरा में एकदम पैक करके अपना गंद सुंघा रही है हमको। ठीक है, मतलब पीठ चलो, पीठ मतलब हो सकता है कि गैस निकले तो और आराम मिलेगा। तो बहुत तबीयत खराब हो गया। मलो नहीं आप थोड़ा सा पीठ अच्छा से मलो, मेहनत कर करके मलो। मम्मी आप उठा उठा के कर रही हैं। गैस निकल रहा है तो अच्छा है कैसे ना। करेंगी तुमको पता है गैस निकल रहा है तो तबीयत भी हल्का हो गया है। मलो रुको रुको, लग रहा है ना थोड़ा सा मलो, मजा आ रहा है। ऐसे कैसे? नहीं, मेरी मानो ना। दिमाग खराब हो गई क्या? फिर ऊपर एकदम नहीं। प्लान कर रही है छोड़ने का। नहीं नहीं नहीं, अब नहीं छूटेगा। करो करो करो, जल्दी करो। देखो कितना अच्छा लग रहा है। मजा है, गैस निकलते जा रहा है। आज तो लग रहा है पेट हल्का हो जाएगा। अच्छा है, हल्का हो गया। देखो कितना मेरा पेट हल्का हो गया। सुनिए ना मेरे बहन डर गई, बहन डर गई। घुस जाइए मेरे मुंह के अंदर। प्रैंक था, प्रैंक। ये वाहियात प्रैंक है प्रैंक के बहुत। चक्कर में, ये कोई वक्त है 1:30 बजे रात को प्रैंक करने का? प्रैंक के चक्कर में सचमुच कभी निकल गया। ये कोई वक्त है प्रैंक करने का? हम सोचेंगे इस घर में कोई नहीं है, आज तो मेरी जान मेरे साथ सो रही है। क्या सोती हो यार, कमाल का।